So basically, we were discussing what is knowledge-based agent and in AI. So Yash, will you please elaborate some keywords, and you will you please elaborate the topic that we have discussed yesterday? Anyone which you are remembering? I can tell about knowledge-based system. Okay. Knowledge base is something that is the basic thing for AI, from which the program or the system can generate various outputs based on prior knowledge. Okay. So will you tell the how this knowledge base will help us to develop AI systems? Okay, it's okay. So basically we have two type of system, knowledge-based agent jo hote hai, means agents means what? We are going to develop a system which will be act like a human. So it will be a agent, it will be a what we can say, it will be a person who will be taking this decision on behalf of us. Like it will be a system which will think, which will learn things and act accordingly, which will take actions on particular events. Okay, so an agent based agent based system or knowledge based agents are the system who will be capable of acquiring knowledge, updating that knowledge, taking action on specific events, maintaining the observation, and according to the observation it will able to take the decision. Now there are some roles which will be there for knowledge based agent. So first role of knowledge based agent, it should be represent the state and action. Jaise aap ATM pe jaate ho, it will display an immediate message that we are withdrawing money, it is initializing the card, you are verifying the pins. Okay, so that kind of things will be the states and action which will knowledge based ke role hai. Then perception prepare karna, knowledge based prepare karna, observation maintain karna, on specific event action lena, state define karna, ye sab kuch knowledge based agent ke role hai. Now environment is nothing but a outer knowledge which we have, like a particular system we are going to develop. Like we are going to develop student management system. So basically what is student, the role of student, college ka kya role hai student ke liye, what is role from university. So everything we have to understand and everything we have to maintain, or everything we have to talk to your agent, or we have to teach to your system, so that it can receive that input, it will update that in knowledge base, and then accordingly it will take the action or it will take the output. So this is what the knowledge base system. There is a inference system which will be deriving new sentences from old sentences, मतलब retrieve करना, meaning retrieve करना. तो statement का जो meaning है वो अगर हम लोग if we are able to retrieve the meaning of the statement, then we can frame new statement from the old one. So उसके लिए दो techniques हैं. There are two rules which will be used for inference system. First is forward chaining and another is backward chaining. There are some operation which will be performed by knowledge based agent. Now the knowledge based agent will be performing three operations: tell, ask and perform. Tell basically use for providing instructions that to acquire the knowledge from universe or from environment. जिस पर्टिकुलर सिस्टम को आप डेवलप कर रहे हो उसको नॉलेज एक्वायर करना. आस्क जो कंडीशन है दैट इज पर्टिकुलरली यूज टू टेल और टू आस्क नॉलेज बेस्ड. जो नॉलेज बेस है वो एक डेटा बेस है, ठीक है.
तो उस डेटाबेस में हमने काफ़ी सारे इंस्ट्रक्शन स्टेटमेंट सिमेंटिक्स स्टोर किए हुए हैं एंड उस हम नॉलेज बेस को हम लोग पूछने वाले हैं कि विच एक्शन टू बी परफॉर्म. ये जो अभी इवेंट या फिर ये जो अभी सिचुएशन ऑकर हुआ है, ऐसे सिचुएशन पे, ऐसे इवेंट पे विच एक्शन वी नीड टू टेक, ऐसे आस्क ऑपरेशन के थ्रू हम लोग नॉलेज बेस को क्वेरी पूछ सकते हैं. देन वी हैव परफॉर्म विच जो सिलेक्टेड ऑपरेशन है, जो ऑपरेशन आपके नॉलेज बेस ने डिसाइड किया है या फिर आपके सिस्टम ने डिसाइड किया है, वो परफॉर्म करने के लिए देयर इज अ परफॉर्म ऑपरेशन. नाउ दिस इज व्हाट द सिंटैक्स वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे. वी हैव टू फर्स्ट राइट द फंक्शन विच विल बी फॉर परसेप्शन. परसेप्शन मतलब हम लोग नॉलेज एक्वायर कर रहे हैं. सो फॉर दैट वी हैव टू फर्स्ट राइट द नेम ऑफ नॉलेज बेस. वी हैव टू इनिशियलाइज इट विद जीरो. इनिशियली इट विल बी जीरो. देन पहले उसको टेल कमांड देना पड़ेगा टू टेल दैट यू हैव टू एक्वायर द नॉलेज. देन विद एक्शन टू बी परफॉर्म अगेन टेल विच एक्शन टू बी टेक एंड एक काउंटर दिया है जो अपडेट होगा ऑन एवरी एक्शन. सो दिस इज व्हाट द व्हाट वी हैव डिस्कस्ड. देन वी हैव डिस्कस्ड वेरियस लेवल्स दैट इज फिजिक्स ऑफ नॉलेज बेस्ड एजेंट. So there are three physics, knowledge level, logic level and implementation level. Yash, will you please elaborate something from it? Yash? Yes, ma'am. Knowledge level? Knowledge level is the first level of knowledge-based system. In this, we specify the basic requirements. Yesterday, we took the example of a taxi agent going from station A to station B. So, the knowledge level will have the stations A and B and some various rules and regulations of the traffic rules, then the shortcuts available, all kinds of road going from station A to station B. Okay. So basically knowledge level is what, if we are taking example, here we have taken example of driving from station A to station B. Okay, so for that what we will require, first driver should be aware of traffic rules, traffic rules. Then he must know the destination, कहाँ पे है, किस location पे है, how to reach there. He must know about the like one way, two way lanes. Okay, तो specific lanes अगर है, private lanes अगर है या फिर BRT lanes अगर है तो उसके बारे में उसको पता होना चाहिए. तो ये जो knowledge level है, ये जो understanding of entire knowledge है related to that system, it is called as a knowledge level. So we have to represent that knowledge in jo bhi hamara system, jo knowledge base banega, jo database banega, hum log usko in roughly we can say it as a database. Why? Because there we are storing what kind of knowledge will be required for the system. Like driver must know the traffic rule, he must know how to drive a car. ये सारी चीज़ें हमें स्टोर करके रखनी है सो दैट आवर सिस्टम विल रीड इट एंड अंडरस्टैंड इट हाउ वी हैव टू परफॉर्म. ओके, देन वी हैव लॉजिक लेवल. लॉजिकल लेवल पे एक्चुअली हम लोग ये सब कुछ अंडरस्टैंडिंग करके वी विल टेक अ डिसीजन के हाँ ये हमें गिवन है, दिस वी हैव टू प्रोसेस एंड देन वी हैव टू रीच फ्रॉम हियर टू अ स्पेसिफिक लोकेशन. तो उसके कोऑर्डिनेट्स क्या है, का रूट क्या है, वो डिसाइड करना विल बी कम्स अंडर लॉजिक लेवल. एंड थर्ड इज इम्प्लीमेंटेशन लेवल. देयर वी विल बी एक्चुअली इम्प्लीमेंटिंग दैट, देयर वी विल बी एक्चुअली एग्जीक्यूटिंग टू चेंज अवर लोकेशन फ्रॉम ए टू बी. देन वी हैव डिस्कस सम अप्रोचेस फॉर डिजाइनिंग नॉलेज बेस्ड एजेंट. फर्स्ट इज डिक्लेरेटिव अप्रोच एंड सेकेंड इज प्रोसीजरल अप्रोच. सो डिक्लेरेटिव अप्रोच वेयर वी हैव टू डिक्लेयर एवरीथिंग लाइक
one by one, step by step, we have to mention everything, we have to code everything. And procedural approach, it means we will be directly encoding the behavior. Hum log kaise behave karne wala hai system, that we will be directly providing to the system and through the code, and it will be operating itself from by understanding it. Then we have discussed which things needs to be represented in knowledge base. Abhi knowledge base hai hamare paas, to kaun kaun si cheeze hame usme represent karni padegi. Jaise ki abhi car hai, theek hai, car ke bare mein hame identify karna hai. We have a project in which we are going to understand ke kis we are going to predict which car is there. Matlab Fiat ki hai, Mahindra ki hai, uska model kaun sa hai. Ye agar car ka hame analysis karna hai, to first of all जो कार का ऑब्जेक्ट है वो हमें प्रॉपरली डिस्क्राइब करना पड़ेगा इन नॉलेज बेस. देन इवेंट, मतलब कार का स्पीड, कार का माइलेज, ये उसके सारे फीचर्स आ गए. बट इवेंट मतलब कार अगर मतलब स्लोली मूव कर रही है या फिर कुछ कार के कुछ और फीचर्स होते हैं, तो उसके थ्रू हम लोग इवेंट या फिर कार का मूव, उसका स्पीड, उसके एक्शंस पे परफॉर्म कर सकते हैं. देन परफॉर्मेंस, कार का परफॉर्मेंस कैसे है, तो कार का परफॉर्मेंस अगर स्पीड अच्छा है, वो क्विकली स्टार्ट है, ऑफ कोर्स लैम्बोर्गिनी और एम्बेसिडर में बहुत डिफरेंस है, तो वी हैव टू कैटेगराइज की लैम्बोर्गिनी मीन्स लैम्बोर्गिनी का परफॉर्मेंस एंड फिएट का परफॉर्मेंस या फिर एम्बेसिडर का परफॉर्मेंस कैसे होगा. ओके, देन फैक्ट्स, देर आर सम फैक्ट्स लाइक कभी कभी हम लोग बोलते हैं कि यस यश, हमने कल फैक्ट्स के लिए क्या एग्जाम्पल लिया था, आर यू रिमेम्बरिंग इट? ठीक है, इवन मुझे भी अभी थोड़ा याद नहीं आ रहा है, बट फैक्ट्स इज व्हाट हम जो बोलते हैं मिथ्स. ओके, कुछ चीज़ें होती है जैसे हमने कल डिस्कस किया था कि मोस्टली हम जो टीवी न्यूज़ देखते हैं, ठीक है, उसमें 50% एक्चुअल न्यूज़ होते हैं, 50% ऑफ फैक्ट होता है, एंड अदर इज थोड़ा एग्जैगरेट करके वो चीज़ें हमें दिखाई जाती हैं. ठीक है, so we have to focus on what we are going to represent. That should be a fact, it should be a truth about the real world entity, aur wahi hame represent karna hai. We don't have to exaggerate, matlab usko story ke jaisa nahi create karna hai. It should be a real, jo bhi hum log represent karne wale hain knowledge map mein, wo it should be real. So there are type of knowledge: declarative, procedure, meta, heuristic and structure. I think this we haven't covered. Yes, Yash? Yes, ma'am. Yesterday, okay, time was limited, so. Okay. So type of knowledge. So type of knowledge are declarative. Declarative means what? Declarative knowledge is know about some. It is to know about something. मतलब हम अगर एक फाइल है समझो, ठीक है, या फिर यश है, हाउ वी कैन से दैट ही इज यश. उसका खुद का एक आइडेंटिटी है, उसका नाम है, उसका लुक है खुद का, देन उसका कलर है, कॉम्प्लेक्शन है, देन उसका एक सेल्फ आइडेंटिटी है. तो हम लोग कब डिक्लेयर करेंगे कि ही इज यश? क्यों? जब हम लोग स्पेसिफाई करेंगे कि यश के ये फीचर्स है. सो वैसे ही डिक्लेरेटिव नॉलेज मीन्स वॉट, इट्स जस्ट लाइक वी आर डिस्क्राइबिंग थिंग्स. ठीक है, मतलब डेफिनेशन हम लोग डिफाइन करते हैं, तो डिक्लेरेटिव नॉलेज इज दैट काइंड ऑफ थिंग. टू नो अबाउट समथिंग इज वॉट द डिक्लेरेटिव नॉलेज इज. इट इंक्लूड कंसेप्ट, फैक्ट्स एंड ऑब्जेक्ट. जैसे कि ऑब्जेक्ट मैंने बोला, ऑब्जेक्ट यश हो सकता है, प्रियंका हो सकती है, फैन हो सकता है, टेबल हो सकता है, चेयर हो सकता है, उसके रिलेटेड कोई भी कंसेप्ट, उसका फैक्ट, वो ऑब्जेक्ट का खुद का सेल्फ एक्सप्लेनेशन या फिर सेल्फ उसका जो इंफॉर्मेशन है, दैट इज व्हाट द डिक्लेरेटिव नॉलेज इज. और ये इंक्लूड करता है ऑब्जेक्ट डिस्क्रिप्शन, फैक्ट्स डिस्क्रिप्शन एंड कंसेप्ट्स. इट ऑल्सो कॉल्ड डिस्क्रिप्टिव नॉलेज एंड एक्सप्रेस इन डिक्लेरेटिव सेंटेंस. डिक्लेरेटिव सेंटेंस किसमें बोलते हैं? जब हम लोग कुछ चीजें डिक्लेरेटिव सेंटेंस, मतलब
हम लोग उसको एक्सप्लेन करके उसको डिफाइन करते हैं, दैट आर द डिक्लेरेटिव सेंटेंस. सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ डिस्क्रिप्टिव नॉलेज. सो वी आर डिस्क्राइबिंग थिंग्स लाइक द वर्किंग ऑफ ऑब्जेक्ट इज लाइक दिस. द ऑब्जेक्ट विल, जैसे कि फैन का अगर वर्किंग लिया तो हम लोग फैन को कैसे डिस्क्राइब करेंगे. फैन विल हैव द डिफरेंट टाइप ऑफ स्पीड. वन टू फाइव स्पीड विल हैव दिस इज दिस टाइप ऑफ रोटेशन पर मिनट पर सेकेंड्स. ये आप एक्सप्लेन कर सकते हैं. ऑन ऑफ का कंडीशन ये कर सकते हैं. ठीक है. सो इट इज सिंपल दैन, इट इज सिंपलर दैन द प्रोसीजरल लैंग्वेज. ऑब्वियसली प्रोसीजरल लैंग्वेज में जैसे हम लोग प्रोग्राम या फिर ये करते हैं उससे ये थोड़ा ईजी है. प्रोसीजरल नॉलेज, प्रोसीजरल नॉलेज इट इज ऑल्सो नोन दैट इम्परेटिव नॉलेज. नाउ वॉट इज, हेलो, एम आई ऑडिबल? यस मैम. ओके, सो वॉट इज मीन बाय इम्परेटिव? हु विल टेल मी इसका आपको ये क्या हो रहा है? क्या अंडरस्टैंडिंग होता है? इम्परेटिव इन इंग्लिश ग्रामर एटलीस्ट मींस दैट इट इज अ कमांड और अ स्टेटमेंट व्हिच हैज टू बी परफॉर्म्ड इन एनी केस. ओके, इट इज अ स्टेटमेंट. तो स्टेटमेंट क्यों हम लोग वही फोकस कर रहे हैं? बिकॉज इट इज इम्पॉर्टेंट स्टेटमेंट और इम्पॉर्टेंट नॉलेज दैट वी हैव. ओके, एंड इन प्रोसीजरल नॉलेज या फिर जो हम लोग प्रोसीजर फॉलो करते हैं उसमें हम सिर्फ फोकस करते हैं कि इस स्टेज पे क्या इम्पॉर्टेंट है. लाइक देखो, हमें अगर स्वैप कंडीशन परफॉर्म करना है तो स्वैपिंग में हम लोग सबसे पहले क्या डिसाइड करते हैं? स्वैपिंग का प्रोग्राम आपने देखा होगा. हम लोग सबसे पहले जब हम लोग नंबर्स का वैल्यू स्वैप कर रहे हैं तब हम लोग किसी स्पेसिफिक पहले नंबर पे हम लोग फोकस कर रहे हैं. मतलब जो चीज़ अभी इस टाइम पे इम्पॉर्टेंट है, इस स्टेप पे इम्पॉर्टेंट है, वी आर फोकसिंग ऑन दैट थिंग ओनली. सो प्रोसीजरल नॉलेज इज अ टाइप ऑफ नॉलेज विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर नोइंग हाउ टू डू समथिंग. तो पहले हमें अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि स्वैपिंग के लिए वॉट, हाउ वी आर गोइंग टू डू दिस थिंग्स. पहले हमें टेम्पररी वेरिएबल लेना है. ये जब हमारे माइंड में आता है कि टेम्पररी वेरिएबल लेके हम लोग ये स्वैप कर सकते हैं, दैट इज व्हाट वी हैव डिसाइडेड हाउ टू डू, हाउ टू परफॉर्म दिस प्रोसीजर, हाउ टू परफॉर्म दिस लॉजिक. देन इट कैन बी अप्लाइड टू एनी टास्क. जो भी टास्क है आपका उस पर हम लोग अप्लाई कर सकते हैं. एंड इट इंक्लूड्स रूल्स, स्ट्रेटजीज, प्रोसीजर, एजेंडास, एक्सेट्रा. तो वो रूल हो सकते हैं, जैसे कि रूल आउट करना है हमें किसी अल्गोरिदम को, जैसे कि हमें कोई स्ट्रैटेजिक एनालिसिस करना है, कोई प्रोसीजर फॉलो करना है, जैसे अल्गोरिदम फॉलो करना है. एजेंडाज मतलब वन बाय वन स्टेप्स के थ्रू ये होना चाहिए. तो इट इज़ व्हाट प्रोसीजरल नॉलेज. प्रोसीजरल नॉलेज इज एग्जैक्टली सिमिलर टू एग्जीक्यूशन ऑफ योर अल्गोरिदम वेयर वी आर फोकसिंग ऑन ईच एंड एवरी स्टेप. We have a specific agenda for the execution and we are only focusing on the task that should be completed within a time. So procedural knowledge depends on the task which can be applied. Now meta knowledge, as we have discussed, meta facts or meta knowledge is what? It is other type of knowledge which is related to knowledge. Jo ki meta knowledge hai, it is called as नॉलेज के रिलेटेड नॉलेज इज मेटा नॉलेज. तो जैसे कि हमें देखो, अभी हमने एग्जांपल अगर लिया कि वी हैव एप्पल के, तो एप्पल का हमने कल डिस्कस किया था कि इट इज हैविंग अ कलर, इट इज हैविंग डिफरेंट कलर, बट शेप्स कम ज़्यादा हो सकता है. ठीक है, बट मेटा नॉलेज इज वो एप्पल कहाँ से, मतलब कौन से एरिया में उसका ग्रोथ हुआ है, वो किस टाइप का एप्पल है, उसमें प्रोटीन कंटेंट्स कितना है. इट इज़ व्हाट अ मेटा नॉलेज. व्हेन वी आर डिस्कसिंग अबाउट एप्पल, वी जस्ट डिस्कस अबाउट इट्स कलर, इट्स टेस्ट, इट्स कॉम्प्लेक्स लाइक इट्स टेक्सचर. ओके, बट मेटा नॉलेज इज द सम नॉलेज विच इज़ रिलेटेड टू इट, बट इट इज़ नॉट, मतलब
हमेशा हमें वो रिक्वायर्ड नहीं होता. जब कोई इवेंट ऑकर होता है देन वी आर चेकिंग फॉर मेटा नॉलेज. ह्यूरिस्टिक नॉलेज, ह्यूरिस्टिक नॉलेज इज रिप्रेजेंटिंग नॉलेज ऑफ सम एक्सपर्ट्स इन फील्ड इन फील्ड सब और सब्जेक्ट. तो जो फील्ड्स होते हैं लाइक देखो जैसे आईटी फील्ड है आपका, ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग डोमेन एक्सपर्ट या फिर एक्सपर्टीज ये चीज़ें ज़्यादा यूज करते हैं. एम आई राइट? डोमेन एक्सपर्ट आपने पढ़ा है कभी या फिर सुना है? यस मैम. प्रियंका, हैव यू यस मैम, यस यस यस. सो डोमेन एक्सपर्टीज इज व्हाट दे हैव नॉलेज ऑफ दैट पर्टिकुलर डोमेन. लाइक कुछ लोग हैं जैसे कि वो कई सालों से जावा पे प्रोग्राम कर रहे हैं. दे हैव परफॉर्म मेनी प्रोजेक्ट्स, क्रिटिकल प्रोजेक्ट्स. सो जब भी कोई नया प्रोजेक्ट when we are going to start, whenever we are going to start the new project, that time the we will take the expert opinion for execution of that project. So that is what the domain expertise is. And domain expertise ka jo concept hai, that is what the heuristic knowledge they have. So heuristic knowledge is representing the expertise into certain kind of subject or certain kind of field. तो जैसे कि हम लोग अगर शॉर्टेस्ट पाथ एल्गोरिदम हमने डिसाइड किया हमें एग्जीक्यूट करना है, ठीक है. अब आपको इफ यू आर फ्रॉम अ सेम कॉलोनी, ठीक है, सेम एरिया से अगर आप हो, सेम सिटी से हो, ठीक है. आई एम अ न्यू कमर हु इज कमिंग टू द सिटी एंड आई डोंट नो, तो मैं प्रेफर करूंगा कैब्स, ठीक है. बट if you have a proper knowledge how to go to from this destination to other destination, you will give guidance in particular area, which is what the heuristic knowledge is. theek hai, to it is a rule of thumb, it is based on the previous experiences as I have discussed, ki jinhone already IT field pe bahut sare critical projects pe kaam kiya hai, they only will guide you for this because it is a rule it is just because of the previous experiences, the awareness, the approaches they have used to solve the criticality of the projects. So heuristic knowledge is the knowledge which we have just because of previous experiences and previous approaches. Then we have structural knowledge. Structural knowledge is what? It is basically knowledge of to solve the problem solving. Like maybe some of the student jinko programming acche se pata hai, theek hai, hum log programming kab perform kar sakte hain, when we perform or when we solve any kind of problem statement. So if we have program solving or problem solving approach that we have developed in ourselves, that time we can solve any problem easily. So this is what the how we can solve that problem. जैसे कि अगर कोई भी critical problem आता है, जैसे कि यश को अगर या फिर प्रियंका आपको अगर college जाना है, you don't have bike, you don't have local transport right now. So you are it is very big risk to ask for the Ola and Uber. So how you will solve this problem, just tell me. Yes Priyanka, how you will find out the solution to reach to college? If I have asked you to reach college today at 11 p.m, you have time constraint, you have the lots many problem that local transport is not available, you don't have your own bike, and also there is time constraint. So how you will reach? मैम ट्रांसपोर्टेशन नहीं हो तो हम चल मतलब चल के ही आ सकते हैं ना, मतलब एक ही रास्ता होगा हमारे पास. हाँ नहीं, बट आपका आपके पास आपका घर काफी दूर है यहाँ से, तो फिर क्या करेंगे आप?
मैम मतलब हमारी खुद की साइकिल हो तो. ओके सो यू गॉट स्टक ओवर देयर. यश कैन आई हैव योर ओपिनियन ऑन इट. इफ यू आर फेसिंग सच काइंड ऑफ प्रॉब्लम सो व्हाट यू विल डू. यश विल से आई विल नॉट गो टू कॉलेज. आई विल टेल डायरेक्टली मैम कि मैम मैं नहीं आ सकता. यस यश. यस मैम इन द वे यस. ओके कैन आई हैव. मैंने ये कहा क्या कि आप किसी की हेल्प नहीं ले सकते, आप किसी को पूछ नहीं सकते? नो मैम. सो देयर इज वन सॉल्यूशन दैट यू कैन आस्क फॉर लिफ्ट. यू कैन आस्क योर फ्रेंड्स टू ड्रॉप. यू कैन आस्क योर फैमिली मेंबर्स टू ड्रॉप. यू कैन ओला उबर तो नहीं बोला है बट प्राइवेट व्हीकल्स वाले तो आपको ड्रॉप कर सकते हैं. सो दिस इज वॉट द अप्रोच वी हैव टूवर्ड्स द प्रॉब्लम सॉल्विंग. राइट इफ वी हैव सम कंस्ट्रेंट, हमें टाइम पे भी पहुंचना था, वी हैव अदर प्रॉब्लम्स, सो वी हैव टू एनी वे वी हैव टू फाइंड आउट द सोल्यूशन. सो दैट इज वॉट द स्ट्रक्चरल नॉलेज इज. सो वी हैव टू अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर. जो हम लोगों को बताया जाता है उसके बाहर सोच के हमें प्रॉब्लम को सॉल्व करने का आइडिया निकालना है, प्रॉब्लम को सॉल्व करने का सॉल्यूशन निकालना है. इट डिस्क्राइब्स द रिलेशनशिप बिटवीन वेरियस कॉन्सेप्ट्स सच एज काइंड ऑफ, पार्ट ऑफ एंड ग्रुपिंग ऑफ समथिंग. देखो इट्स रिलेशनशिप विथ समथिंग. आपका खुद का व्हीकल नहीं है बट आपके फ्रेंड्स का हो सकता है, आपके फैमिली मेंबर्स का हो सकता है, ठीक है, या फिर आप आपके किसी फ्रेंड मतलब जो भी हम लोग बोल सकते हैं प्राइवेट व्हीकल कार्स हायर करके आ सकते हो, मतलब ओला उबर से नहीं बट किसी का अगर आपको मिलता है तो वो लेके आ सकते हो. सो इट इज व्हाट, इट इज अ काइंड ऑफ प्रॉब्लम. सिमिलर काइंड का कुछ अगर है क्या, सिमिलर ग्रुप का कुछ है क्या, ये आपको फाइंड आउट करना है. रिलेशनशिप्स फाइंड आउट करने की कैसे कोरिलेट करेंगे इस प्रॉब्लम को अदर चीजों से एंड हाउ वी कैन ट्राई टू सॉल्व द प्रॉब्लम. इट डिस्क्राइब द रिलेशनशिप दैट एग्जिस्ट बिटवीन द कंसेप्ट एंड ऑब्जेक्ट. व्हाट कंसेप्ट वी हैव, व्हाट ऑब्जेक्ट्स वी हैव एंड व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन दोज ऑब्जेक्ट्स वी हैव, दैट वी हैव टू अंडरस्टैंड एंड डिस्क्राइब. सो देयर इज some relation between knowledge and intelligence. जैसे मैंने कल discuss किया था शायद से ये knowledge and intelligence. So knowledge of real world plays a vital role in intelligence. मतलब without knowledge intelligence आ ही नहीं सकता. कब हम लोग बोलते हैं कि he is very intelligent? कब बोलते हैं? जब we are assured, we know that this person is having knowledge in this particular area or in this subject or in this core thing. And same matlab knowledge plays important role for domestic demonstrating intelligent behavior in AI agent. Just a minute. So where we are and in knowledge plays important role in demonstrating intelligent behavior in AI agent. अब जो AI agent या फिर जो हम लोग AI systems develop करने वाले हैं at we are calling at it is a intelligent system. ठीक है. अब intelligent system का अगर behavior या फिर intelligent system हमें develop करना है तो obvious है कि हमें उसको thoroughly knowledge देना है. We have to provide him entire knowledge about that field. Each and every minor thing we have to inform or each and every minor thing we have to provide. Then only the AI will behave intelligently. An agent is only able to accurately act on some input when he has some knowledge or experience about that input. अब आपको मैं बताती हूँ जो हमने एग्जाम्पल लिया था. इफ प्रियंका इज बिलोंग्स टू पुणे सिंस
she is born and brought up in Pune, let's say. Yash is coming from some area like ठीक है मुंबई से आया है यश. सो यश को पुणे में अगर ट्रैवल करना है तो उसको नॉलेज और एक्सपीरियंस कुछ नहीं है. ठीक है, प्रियंका विल हैव दैट नॉलेज एंड एक्सपीरियंस रिलेटेड टू पुणे. तो आप एक्यूरेटली किसी भी डेस्टिनेशन पे अगर जाना है तो ओनली प्रियंका विल कैन टेल यश दैट दिस विल बी द फिजिबल रूट, दिस विल बी द फिजिबल ट्रांसपोर्टेशन फॉर देयर टू रीच. ओके, तो ये क्यों हुआ? बिकॉज शी नोज एवरीथिंग अबाउट पुणे. ओके, और जो न्यू कमर है, जो यश जो मुंबई से आया है, मे बी ही विल नॉट एबल टू चूज विच इज बेस्ट टू रीच दैट पर्टिकुलर डेस्टिनेशन, विच रूट इज बेस्ट, विच ट्रांसपोर्ट इज बेस्ट टू रीच दैट पर्टिकुलर डेस्टिनेशन. सो दैट्स वाई इफ यू वॉन्ट यूर सिस्टम विल एक्ट इंटेलिजेंटली, यू हैव टू प्रोवाइड ईच एंड एवरी माइन्यूट इनपुट्स, ईच एंड एवरी माइन्यूट डिटेल्स टू यूर नॉलेज बेस and your system so that it will be act accordingly. Let's suppose if someone person who is speaking in language which you don't know, then you will be able to act on that? No, obviously no, because you will not understand what the system what the person is telling you. The same thing applies to intelligent behavior agent. If the system will not understand what you are actually telling, then he will be not able to understand the things properly and it will not act accordingly. As we can say, in the below diagram, there is one decision maker which is act by sensing the environment and using the knowledge. But if the knowledge is part of part will not present in but if knowledge part will not present in them, it cannot display the intelligent behavior. Jaise ke यहाँ पे जो डायग्राम दिए हैं उसमें यूजिंग नॉलेज बेस्ड वी कैन एक्ट, बट अगर नॉलेज बेस्ड नहीं है तो इंटेलिजेंट बिहेवियर नहीं मिल सकता. सो हियर दे हैव गिवन डिसीशन मेकर इज देयर के हु विल मेक द डिसीशन. जो सेंसिंग का डेटा उसमें आ रहा है, नॉलेज बेस्ड उसमें प्रोवाइड हो रहा है, देन इट कैन परफॉर्म द एक्शन. इफ द डिसीशन मेकर इज नॉट देयर, वी कैन नॉट प्रोसेस दिस इनपुट्स to perform the action. So decision maker is very having a very crucial role in our system. There is AI knowledge cycle that we have, that jo bhi AI systems hoti hai that follows this particular cycle in which perception, learning, knowledge representing and reasoning, प्लानिंग एंड एग्जीक्यूशन, ये सारे इस साइकिल के मेन ऑब्जेक्टिव है. ऑब्जेक्टिव नहीं, बट ये साइकिल के कंपोनेंट्स है, कंपोनेंट्स हम लोग बोल सकते हैं. सो फर्स्ट वी विल बी परसेप्ट something. Percept का meaning क्या है? Understanding. First we will understand the thing, what we have to build, what we have and what we are going to develop. So perception is what? Understanding about the system, everything about the knowledge and the working of system, everything. Then we have learning and knowledge representation. Perception के बाद सम लर्निंग वी विल बी फाइंड आउट, क्या लर्न करना है, क्या लर्न करवाना है हमारे सिस्टम को, कौन से बेस्ड रूल है, कौन से बेसिक रूल्स हैं दैट वी आर गोइंग टू लर्न इन इट. नॉलेज रिप्रेजेंटेशन मतलब हाउ वी आर गोइंग टू रिप्रेजेंट द नॉलेज. जैसे कि हमने कल डिस्कस किया था, वी कैनॉट राइट अ पैराग्राफ स्टेटमेंट्स पैराग्राफ वाइल रिप्रेजेंटिंग द नॉलेज. वी हैव टू बी वेरी क्रिस्प, very representative when we are storing that knowledge in database. So knowledge representation in terms of saving or storing that knowledge is very important, and also it is very important how we are going to represent it. There we have to understand their synonyms, we have to understand the analyze the statement properly. So
everything comes under knowledge representation. Then we have reasoning. Then we have reasoning. For every action, for everything, we have some reasons, we have some actions, we have some representations, okay? So after that, we are going to plan something, and then we will be going to teach, or then we will be going to we can say is जो हम लोग अंडरस्टैंड करके हम लोग वो नॉलेज बेस में फिर से अपडेट करेंगे. सो ये जो है ये साइकिल है आपके एआई सिस्टम का, ठीक है. सो वी हैव अप्रोचेस नॉलेज रिप्रेजेंटेशन. कितना टाइम बचा है, 10 मिनट्स या 20 मिनट्स है? नहीं, 10 मिनट्स में. अच्छा, 10 मिनट्स में ही होगा फिर ये. क्योंकि ये थोड़ा बड़ा है, ठीक है, देखते हैं. सो वी हैव अप्रोचेस, सो वी हैव अप्रोचेस टू नॉलेज रिप्रेजेंटेशन. फर्स्ट इज सिंपल रिलेशन नॉलेज, देन इनहेरिटेबल नॉलेज, थर्ड इज इंफरेंशियल नॉलेज, फोर्थ इज प्रोसीजरल नॉलेज. ये जो डिफरेंट अप्रोचेस हैं जो नॉलेज रिप्रेजेंटेशन के लिए यूज होते हैं. सो ठीक है, नहीं तो ये नेक्स्ट लेक्चर में ले लेंगे. नहीं ठीक है, डिस्कस कर लेते हैं. सिंपल रिलेशनल नॉलेज, इट इज़ द सिंपलेस्ट वे टू सॉल्टिंग फैक्ट्स विच वी यूज इन द रिलेशनल मेथड, एंड ईच फैक्ट अबाउट द सेट ऑफ ऑब्जेक्ट इज सेट आउट सिस्टमेटिकली इन कॉलम्स. कैसे नॉलेज बेस, सिंपल रिलेशनल नॉलेज बेस कैसे होगा? तो जैसे कि अभी प्लेयर्स है, प्लेयर्स का वेट, उनका एज, वो किस टाइप के प्लेयर है, कौन से स्टेट्स में खेलते हैं, कौन से लेवल्स पे खेलते हैं, ठीक है. सो दिस इज वॉट दैट वी आर रिप्रेजेंटिंग द नॉलेज इन द सिंपल रिलेशनल डेटाबेस. या प्लेयर है, ये प्लेयर है, उसका वेट है, उसका एज है, वो किस स्टेट्स पे खेलता है, वो किस लेवल्स पे खेलता है, कितने मैचेस उसने अभी तक किए हैं, कितने रन्स या फिर कितने मैचेस उसने जीते हैं, एवरीथिंग विल कम ओवर हियर. सो इट इज़ व्हाट द सिंपल रिलेशन दैट वी हैव इन रोज एंड कॉलम्स. ओके, दिस अप्रोच ऑफ नॉलेज रिप्रेजेंट इट इज रिप्रेजेंटेशन इज फेमस इन डेटाबेस सिस्टम. हमें पता है ये रिप्रेजेंटेशन कहाँ मिलता है, हमें डेटाबेस सिस्टम में, डीबीएमएस सिस्टम में मिलता है. वेयर द रिलेशन बिटवीन एंटिटीज विल बी स्टोर्ड एंड रिप्रेजेंटेड इन विद द हेल्प ऑफ रोज एंड कॉलम. दिस अप्रोच हैज लिटिल अपॉर्चुनिटी फॉर इंफरेंस. तो लाइक दिस वे इट इज रिप्रेजेंटेड. देन इनहेरिटेबल नॉलेज, इनहेरिटेबल मीन्स वॉट इज इनहेरिटेबल, इनहेरिटेंस क्या है? ओके, सो विदाउट वेस्टिंग टाइम, क्योंकि 10 मिनट्स में ये खत्म करना है. इनहेरिटेबल नॉलेज इज व्हाट, दिस इज द नॉलेज अप्रोच वेयर ऑल डेटा मस्ट बी स्टोर्ड इनटू हायरार्की ऑफ क्लासेस. क्लासेस का हायरार्की होना चाहिए. जैसे कि हम लोग ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में करते हैं, वी आर मेंटेनिंग हायरार्की इन द ऑब्जेक्ट. व्हेन वी आर यूजिंग इन इनहेरिटेंसेस, वी आर मेंटेनिंग द हायरार्की. जैसे कि अगर ह्यूमन क्लास है, ह्यूमन क्लास का एक क्लास है कि कुछ टीचर्स है, टीचर्स पहले स्टूडेंट्स भी थे, तो स्टूडेंट्स एक क्लास है. देर आर मेनी मल्टीपल टाइप ऑफ हायरार्की वी हैव. तो ऐसी हायरार्की में जब हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं कोई भी नॉलेज, तो इट इज़ व्हाट इनहेरिटेबल नॉलेज. ऑल क्लासेस शुड बी अरेंज इन जनरलाइज फॉर्म इन हायरार्किकल मैनर. जनरलाइज फॉर्म एंड हायरार्किकल मैनर में उसको रिप्रेजेंट करना है सारे क्लासेस को. इन दिस अप्रोच वी अप्लाई इनहेरिटेंस प्रॉपर्टी, जो कि हमने अभी देखा, डिस्कस किया. एलिमेंट्स इनहेरिटेड वैल्यूज फ्रॉम अदर मेंबर्स ऑफ अ क्लास, जो कि देखो आपके पेरेंट्स है, आपके पेरेंट्स से आपने कुछ इनहेरिट किया है, मे बी उनका कॉम्प्लेक्शन, मे बी उनका कुछ उनके गुड हैबिट्स, मे बी उनके कुछ लाइकिंग्स, वो आपने इनहेरिट किए हैं. वैसे ही हमें हमेशा आप पेरेंट्स क्लास से वी आर गोइंग टू इनहेरिट सम प्रॉपर्टीज इन द
in the derived class. This approach has contains inheritable knowledge which shows a relation between instance, class, and it is called as a instance relation. So inheritable knowledge जो हम लोग inherit करने वाले हैं from the base class, तो उनसे हमारा जो भी relation है तो उसे कहते हैं instance relation. Every individual frame can be represent the collection of attributes and its value. Individual जो भी frame होगा, individual जो भी object होगा, it can represent the collection of attribute it have and its value. मतलब हर individual object will able to represent its attribute and its value. In this approach, object and values will be represented in box nodes. जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो आप, यहाँ पे represent हुआ है. We use arrows which will point from object to their values. यहाँ पे object और उसके values arrows के through आप ये कर सकते हो. तो this is what adult male एक class है जो जैसे inherit हुआ player class and players किस class से cricket and football दोनों class से हमने players लिए and cricket के class से हमने Peter को लिया and football के class से हमने Ankit को लिया है. ऐसे उन्होंने represent किया है. ठीक है. inferential knowledge. So inferential knowledge means what? It is approach where we are representing knowledge in the form of logic. हम लोग जो logical forms में knowledge represent करते हैं, that is what the inferential knowledge is. We can say it is as a mathematical formula. We can say it is a pseudo code. We can say it is an algorithm. So everything comes under the inferential knowledge. This approaches can be used to derive more facts. जो भी facts हैं, we can focus on the facts by using this approach. It guarantees the correctness because we are sure that this particular set of code will be provide. Just a minute. The set of code that will be provide the guaranteed result. So let's take an example. Let's suppose there are two statements. Marcus is a man. All men are mortal. Then it can be represent as man, Marcus, all names is equal to man in bracket x are mortal s. How we can represent it? It's like this. ठीक है. So ये दो statement अगर हमें logically represent करने हैं, inferential knowledge में represent करने हैं, so how we can represent it? It as for all, this is for all main, x is what it, it's a object, and for all main it is mortal. Okay. Procedural knowledge. This is what the approach when the small programs and codes which describe how to do specific things and how to proceed. जैसे कि if then if else और कौन कौन से होते हैं do while. Okay. ये जो सारे rules हैं that we can use over here. In this approach, the important rule is used that if then rule. If then rule mostly used hota hai. We can use various language for this procedural representation, procedural knowledge representation. Mostly Lisp and Prolog languages are used. Prolog is used. We can easily represent heuristic or domain specific knowledge using this approach. Because we are taking expert opinion, so we can easily represent it, okay? And but it is not necessary that we can represent all the cases in this approach. Every case should not be declared or every case should not be represented through this in this procedural knowledge. जैसे कि हम लोग algorithms में देखते हैं, जब भी हम pseudo code लिखते हैं या फिर जब भी हम अल्गोरिदम का कुछ पार्ट लिखते हैं, वी आर फोकसिंग ऑन द मेन लॉजिक. रेस्ट ऑफ द प्रोग्राम वी विल स्किप या फिर रेस्ट ऑफ द रिप्रेजेंटेशन वी विल नॉट टेक. ठीक है. सो दैट्स व्हाई इट इज. और इसमें आप ह्यूरिस्टिक
अप्रोच और डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज यूज कर सकते हो, तो ऑल्सो यू कैन रिप्रेजेंट इट यूजिंग एनी अदर लैंग्वेज. सो आई थिंक वी शुड स्टॉप हियर, ओनली 3 मिनट्स आर देयर. ओके, आई होप यू यू गॉट एवरीथिंग दैट वी हैव डिस्कस टूडे. यस मैम. Thank you. Thank you.